हे गाइस, मेरा में नवीन आप देखें नवीन टेक्निकल जोन। तो गाइस आज हम बात करेंगे ओप्पो Reno 5 Pro के बारे में। गाइस आज का हमारा टॉपिक है कीबोर्ड साउंड सेटिंग, हाउ टू इनेबल एंड डिसेबल कीबोर्ड साउंड। तो गाइस कैसे अपने फोन में देखिए आप कीबोर्ड साउंड को इनेबल एंड डिसेबल कर पाएंगे, तो इस वीडियो में हम सब जानेंगे। तो गाइस वीडियो को आखिरी देखिए एंड समझिए। एंड अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो गाइस बिना टाइम वेस्ट करे यह वीडियो स्टार्ट करते। तो आप अपने फोन में देखिए सेटिंग्स पे जाइएगा एंड यहाँ पे आप नीचे आके देखिए एडिशनल सेटिंग्स ऑप्शन पे। एंड यहाँ पे आपको देखिए फोर्थ ऑप्शन दिया आता है कीबोर्ड एंड इनपुट मेन्यू वाला, तो आप क्लिक करिएगा। एंड यहाँ पे आपको देखिए जी बोर्ड पे क्लिक करिएगा। यहाँ पे आपको देखिए सेकेंड ऑप्शन दिया आता है प्रेफरेंसेस वाला, तो आप क्लिक करिएगा। एंड यहाँ पे आप नीचे स्क्रॉल डाउन कर लीजिएगा। तो यहाँ पे आपको नीचे में देखिए साउंड ऑन कीपैड ऑप्शन दिया आता है, तो आप इसे ऑन कर दीजिएगा। तो क्या जैसा आप इसे ऑन करेंगे तो आपके फोन में देखिए कीबोर्ड साउंड इनेबल हो जाता है। एंड यहाँ से आप इसका देखिए आप यहाँ से वॉल्यूम कंट्रोल कर सकते, एडजस्ट कर सकते इजीली तरीके से अपने फ़ोन्स में। अगर आप इसे देखिए कीबोर्ड साउंड को आपको डिसेबल करना है तो आप इस टाइप से अपने फ़ोन्स में इसे डिसेबल भी कर पाते। तो आप अपने फ़ोन्स में देखिए कीबोर्ड साउंड को इनेबल एंड डिसेबल कर पाते इजीली तरीके से। तो गाइस ये था आज का हमारा टॉपिक। उम्मीद है गाइस आपको वीडियो पसंद होगी। आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू।